अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है ठीक ठाक होंगे। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अपनी वीडियो में साउंड इफ़ेक्ट कैसे लगाएं। इसके लिए अपने InShot ऐप को ओपन करें। ओपन करने के बाद अपनी वीडियो को इंपोर्ट करें। इंपोर्ट करने के बाद अपनी ऑडियो के ऑप्शन पर क्लिक करके इफ़ेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ आपके साथ बहुत सारे ऑडियो इफ़ेक्ट्स है। अगर आप सोशल इफ़ेक्ट्स लगाना चाहते हैं तो ये है आपके सोशल इफ़ेक्ट्स। सोशल इफ़ेक्ट्स के साथ अपनी वीडियो को प्रोफेशनल बना सकते हैं। इसके साथ साथ आप ट्रांजैक्शन इफ़ेक्ट्स भी लगा सकते हैं। अपनी वीडियो में ट्रांजैक्शन इफ़ेक्ट लगाकर अपनी वीडियो को प्रोफेशनल बना सकते हैं। इसके साथ साथ बहुत सारे इफ़ेक्ट्स हैं जो आप अपनी वीडियो में लगाकर अपनी वीडियो को प्रोफेशनल बना सकते हैं। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे अकाउंट को सब्सक्राइब कीजिएगा।